नजर आता है, टिकट कराए उसी नहीं चल पाता। अबे तक तू बैठा आने बुढ़ऊ के ले आई मैं तो उनका ढोनिया कस्टमर कहो ए काका काका। अरे यार देखा था तो 10:11 हो गए, 11:30 बजे ट्रेन यहाँ यार। अरे बच्चों नहा धो बहुत देर है, पूछे पर बहुत हाँ एक आध पगुआ लाई ले हो गए ना राती में, तो हार आदत ना जाए। क्या ना बोला क्या बचवा? अब 5-6 टिकट रहन बतावा, 5 टिकट में कैंसिल कर दी क्या? हम चलबे मगर पहुआ ना भूल जाए, रास्तों में पिया है पसंद का। अरे यार दर्शन है चलता है, पगुआ पिया चलता है, मलेच्छपन तो हाँ जाए ना, चलता है अयोध्या दर्शन कराए। तो करेंगे बच्चों चल ना पाओ, चलते हैं हम। चल ना पगुआ टानिक तो का जरूर चाहिए। हाँ हल्का ही तो हमारा वही चला सरयू नहाए के बाद, हाँ जानता है चलता है नहाए के बाद वही कसम खाई ले है कि तोका करे सिवा जान ला पगुआ ना पिए के है। ठीक है, पूरा पाप सब धो ले वही धोई लेबे, साबुन निर्मल है चलता है जना धोई लेबे। आधा सुधरी ना है बुढ़ाई ये बतावा ता सुनाई लो। तो काम कर, तो चक बोलाओ हम चलते पहले हैं। हाँ जल्दी कपड़ा पहने और देर ना करे। अरे बे तू तैयार ना भाऊ, ए अजी मैं तैयार ना भाऊ, 11:30 बजे ट्रेन है, 10:30 बज गया है। हमको बता रहे हैं तो का टिकट हमसे कराई दू, हमारे पैसा बढ़ा नहीं बाटा है। नहीं तो बढ़ा का है, नहीं बढ़ा है, पैसा ले रहे हमसे ना। पैसा ले वाली बात ना है, टाइम सबको चला चल बे जानती है वहाँ एयरपोर्ट बनावा और जोन बढ़िया सजावा गा है मंदिर वंदिर का कहती है तू बताओ, तनी भीड़ हुए चला अब हम हेराई गयो कहूँ तो हम कहाँ पाऊ बाजी। कतो ना हेराबे हम हाँ, बता तो जल्दी तैयार हुआ, फिर देर लगा यहाँ 5 घंटा। तो आज सबका घरे घरे हम जाए बुलाई सबका, जना बेटो बियाह करते ही। कहाँ घर से जा सक बुलावा। हाँ हमारा बेटो बियाह करते ही ना, हमारे घर से तो है नहीं। चला तैयार हुआ तू सब और आते ही बुलाई सबको। कहो तो घड़ियों टाइम में देखा ना आया और का यार तू कहाँ रहा अबे तक यार? अरे यार सबको बुलाए, सबको इकट्ठा होता हूँ तुम्हारे हमारे। हम 4 बजे से बिना नहाए धोए बैठे ही यार, तो का लखा था यार। बिना नहा धोए बैठा है। और का? अरे यार नहा धो मतलब चिपन अपन रखा अंदर, ठीक है नहा धो चला जल्दी से। अरे चला यार हुई नहा धो पूजा पाठ करे अयोध्या चले का है ना। और नहीं अयोध्या ना चलेगा, चलेगा वो सब पता ही में कहानी बताए है तू। कितना बूढ़ पुरानिया में नहीं पहुंच गया रास्ता में यहाँ, और तुमने पे टहरा था। तोरे सबके चक्कर में साला पूरा गांव इकट्ठा करे चक्कर में हम पगला गए। चले खो चला ना, हम अकेले चला जा यार। अकेले क्या चला जाबे? टिकट 5-6 हम कराए, तू चला जाबे अकेले? मतलब हम बिना नहाए धोए 4 बजे वेट करते था, तू आवत 8 बजे 9 बजे। अबे तक तू नहाए धोए ना आया, आधा घंटा नहाए में बे। अरे यार हम हुई नहाए ले, तू सब तो चल गया तो पहले। अरे यार जल्दी तैयार हुआ अब यार। अरे टिकट हुआ साले नहीं तो टाइमिया देख रहे तो नत पगलवाए थे रे। कैसे अयोध्या चला वैसे चला हड्डी बच्चे चौड़ा भी हड्डी बंद साले नहीं 10:30 से ज्यादा हो गया यार, 11 बजे ट्रेन यहाँ। बियान मछली खा रहे, दांत काटा होता 10 साल नहीं जब जात रहे तो जाए क्या हुआ दर्शन है तब कोई मछली खा जाए। पहले लीन जूता चला नहाया नहीं? अरे नहाया क्या बता तू ढूंढी किलो डलबे ना भाई, रास्ता में सारे पानी पिए खोए। हाँ सब रखा प्लेट उलेट चश्मा लगा मोबाइल। अब सारे ने देखा 11:15 हो गया अभी तक आए नहीं। देखी एक का झुगुरिया का कहो काका कहा रे आ गया, भले करे आ गया। अगर आज ट्रेन हंसा ना ट्रेन छूट तो हम उड़ी डाले हुई ट्रेन एक लाइनी में। सब आवा था, सबका टेंशन ना ले तू। हाँ सब क्यों लेट करता है का जान लगा, टिकट का पैसा हमारे खराब भा। अगर अयोध्या ना घूमे के पाए जानता काका ऐसे डोनिया पकड़ा भेज ऐसे तक आई दे मोबाइल में कोका है अगर कल से चले पैदल ही ठंडी में पैदल जा तो चूतिया नजर आता है, टिकट कराए उसी नहीं चल पाता। तक तू बैठा आने बुढ़ऊ ले आई मैं
उनका ढोनिया कसना मर जाए तू बैठा ही और सब तू मिला कहाँ गए सब वही लखा था रस्तों में यार। रास्तवा में दिन लगा कैसा हिया हमें गाड़िया वाले के बयानवा दिन रहा है और का यार आज 4 दिन पहले से दे रहे। तो भाई पता लागे इतने टाइम हो गया कहे बता गाड़िया ना आया है जब तुम्हारे गलती अपन ना देवे का बाबा तो 4 बजे बिना नहाए धोए टारा तो ही तो सब चक्कर टायर पे कर गाड़ी वाला भी तक ना आया है। हेलो हम बनवारी बोलते रहे गाड़ी सीधे 2 मिनट के अंदर हमें द्वारे खड़ी हो जाए चाहिए समझाता है ना हम क्या बोलते रहे अरे यार तो 3-4 दिन पहले बयाना भेजो 1000 रुपया ठीक है अयोध्या चले के पूरा गांव वाले के हमें इकट्ठा कर ली नहीं तू कहता क्या बोलता है देखा मजाक के मूड में ना आई हम हमारी बात समझ क्या तू अरे यार हम उसी जो अरे यार करे उल्लू का तो बयान ना देखा यार दई के आ रहे यार उनका तो कहता बयान दिन रहे तो रखिए अब जा रहे हम बचवा रुक जाता यार देर में और देर करता तू चप्पल है अब अरे यार तोहरे मेहरारू को दई के यार आन लौटा हमार बयाना ठीक है हमसे कहानी ना बतावा ढेर के का बा हाँ पूछा अपने मेरा लोग फोन लगाई के 1000 के एक नोट रही पूछ ले। हाँ फोन पे पूछा इनका फोन हुआ पूछी हमसे ई मर जा तू आज ये पेटवा में का ले है तो ना खा ले है का ज्यादा ही ए बचवा कल खाने रह जाता है कल पनीर मिल गया थोड़ा वो जो सगवन आता फतू थुई के वो खा ले गैस बन गया पियाला को कब वो पाए ना रहे पनीर ऐसा बताओ रहा जी। अरे मारे यहाँ सब नरक करे यहाँ काय के दर्शने चलते ही हूँ मारे यहाँ जा नरक कह दे हाँ यार खा लेना कल बचवा तो टाइट हो गया बात गंदवारा गड़िया जो न चल पे ना गड़िया वाला बेहोश हो जाए कहूँ लग ठोक दे तो आज सा हो रहा है एक काम करा ये ना होता पैदल चलिए आप रुक जा एक बार कंफर्म कर ली कहा था मेरे लोग फोन लगा के ए बचवा है तो नहीं हम कहीं क्या होती हाँ 2 नंबर अरे ये देर करता देखा था यार सबका तोहरे दिन आना अभी तक हम पहुंच गए पैदल है पैदल ना खर्चा पहुंच गया होता तू सब मारे नरक का दिन उनके हगार लग गए उनके मुताज लग गए जने हुए ना भाई ये भैया घूंघट मंडलियन कहा थे बहुत बड़ी बड़ी एकदम जय श्री राम जय श्री राम यह देखा बहन आवत माननी सेना तो वही आवत है अरे 2 मिनट रुकाएगी 2 मिनट अब का भा बैग भूल के 2 मिनट रुकाएगी 2 एक मिनट तो ससुर अमावत यार। दो भाई ना चलो कहीं नहीं आ रहे ये बिना कहे कि पूरा गांव वाले दर्शन जीवन भर ना करा सकी था अरे यार भैया पुण्य वाला काम राम के भगवान जानता है यार इतना दिन से मनई करा कितना बढ़िया हम सोचे रहे एयरपोर्ट सजा है नए नए एयरपोर्ट बना ये बहाने जहाज देख ले भाई हम लेकिन इनके सारे चक्कर में दर्शन वहीं पर जहाज का देख लुआ हमारे हाथ पे गोले न चलिए अपने सारे चलिए लिया चला जाते ना लग पाओ यार हमका राम भगवान के लिए देरी होता है यार अरे यार हम देरी होती है इतना बढ़िया एयरपोर्ट बना है हाँ इतना बढ़िया सुंदरीकरण भा है जगह जगह फोटो जगह जगह माला बतावता है राम लेकिन ये सारे के चक्कर में सोच रहे हम एयरपोर्ट देख ली बहुत बड़ी मंदिर बन गया है और इतना बढ़िया सजावट है ना कि देखबे ना हुआ आवे मने न कहे यार अरे का मन न कहे सोच रहे दर्शन कर ले आइए अरे अब एक वो ना लौटा रहे यार के तो मन कहत है तो गो थे जवाब देंगे कहीं हम कहाँ गए नो गेला कहाँ गए नो ए भाई आई चला जान ले भाई के बैग मिल गयो बस मिल गए मगर ला ना पाए मेरा रुआ पर लाली लिपस्टिक वहीं भरे हाथ का बैग लेके चला बा क्या करेगा रे यार ससुर नहीं थे हाँ बटू ये मुंह ले चलाएं तू जन जा तोरे बिना माला लग ठीक है हाँ जीसीबी लाओ हाँ और बैट लाओ हाँ जा तू घर में खेला चला आवा यार बहुत ए आओ चला जाओ बहुत देर होता है चला चला जय श्री राम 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 अगर ट्रेन छूट गए एक जान ले तो हाँ हम गेहूं बेचवा के पैसा ना वसूल बताया भगवान भी ने इतना गांव भरे पैसा इकट्ठा करे देखा था कई मिले ना गए हमारा टिकट सब खराब हो गया काका का करे बचवा है परिश्रम बहुत करा जाता है परिश्रम का कराता है आगे चला जा बे
ये मुँहते चल रही है, उनका बैग छूट गया है, चारे बजे बैठा आइन न पहिए दुआरे। जब ये कह रहे एक जगह इकट्ठा हो जाए ना इकट्ठा बे चला रोटी देर होती है साधन मिल जाए। जय श्री राम। अरे जल्दी जल्दी अब तो यार तुझे चलियो नहीं पावा था। जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम। अरे यार चल बा रोडवा जय श्री राम चला यार जल्दी। जय श्री राम जानता है टेम्पू वाला आता है रोकाली में। जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम। ये बस टेम्पू रुक जा यार देर होती है। चलो अयोध्या चल गया। अरे यार लिया चला यार अयोध्या चल जाओ क्या यार काका ट्रेन के टाइम हो गया एक को साधन तैयार ना है जाए हम तो डायरेक्टर चला चलते हैं। एक काम कर बचवा हाँ जब तक साधन लगबे हाँ तो चलो पैदल निकल चली। कहा पैदल निकल चल बे बता बता एक को देखा था साधन भाई तैयार है। भैया आराम के नारा लगावा और जल्दी अयोध्या पहुंचा। हाँ जय श्री राम। चला अरे यार यहाँ अयोध्या ना या तो अरे हुआ पिछवाड़े है अयोध्या 87 किलोमीटर दूर है समझा। अरे यार आधा गोड़ हम जरा तो पूरा भगवान पहुंचे हैं यार कहे और का तो का भगवान पहुँचाया आई ना। बोलो जय श्री राम। ए भैया हम जाती करे कहा बरे पैदल बतावत के जाए ले अब तू चलबे कि ना डिसाइड कैला हम तो जा भगवान के लगे भाई पैदल रुक जा यार अगर चल बे काहे का अरे चलते राम भगवान आवत है यार आए आवे दी यार चलो यार काका न जाएंगे सतना ना मिलता है। का हम तू एक उम्र के सही तो काहे पिछड़ था तू चला हमें ते ना हम ना जा पाओ। अरे करो उठा तो नहीं बताया चले कोई जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम छोट बड़ा सब चले अयोध्या। जय श्री राम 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 जय श्री राम।